क्या तुमने कभी सोचा है कि भूख लगते ही पेट से गुड़गुड़ गुड़गुड़ की आवाज क्यों आती है? और चौंकाने वाली बात तो ये है कि ये आवाज सिर्फ भूख की वजह से नहीं होती। देखो, असल में हमारा पेट और आंतें पूरा दिन काम करती रहती हैं। वे लगातार सिकुड़ती और फैलती रहती हैं। इस प्रोसेस को पेरिस्टाल्सिस कहते हैं। जब पेट खाली होता है तो उसके अंदर थोड़ी हवा और पाचक तरल यानी डाइजेस्टिव फ्लूइड रहते हैं। पेरिस्टाल्सिस के दौरान यही हवा और फ्लूइड आपस में हिलते हैं, जिससे गुड़गुड़ की आवाज सुनाई देती है। और भूख लगने पर शरीर ग्रेलिन नाम का एक हार्मोन छोड़ता है। ये दिमाग को बताता है कि खाना खाने का समय हो गया और पेट की हरकत तेज हो जाती है। इसीलिए खाली पेट गुड़गुड़ की आवाज आती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।